तो छींकों से परेशान हैं, बहुत छींकें आ रही हैं, एक एक घंटे में 5-5 6-6 बार छींकना पड़ जाता है, एम्बैरेसिंग हो रहा है, कहीं मीटिंग नहीं कर पा रहे और हम सोचते हैं कि छींकों का कोई इलाज नहीं। छींकों का इलाज संभव है अगर आपके पास करेक्ट डायग्नोसिस, करेक्ट ट्रीटमेंट मॉड्यूलिटी और करेक्ट डॉक्टर है। तो अगर आप इन चीज़ों से परेशान हो रहे हैं और कोई सेटिस्फैक्ट्री रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा, तो एक बार ज़रूर हमसे मिलिए। हम आपकी पूरी तरह से मदद करने की कोशिश करेंगे, बट विद अ करेक्ट डायग्नोसिस, नॉट विद द मेडिकेशन। थैंक यू।